हेलो दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं शकरकंद की एक छोटी सी डाली से आज मेरा बगीचा बिल्कुल हरी भरी हो गई है। शकरकंद पोषक तत्वों से भरपूर होता है और ये पाचन के लिए भी अच्छा होता है और आँखों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। और विटामिन सी के माध्यम से ये शरीर में इम्यूनिटी बढ़ाता है, त्वचा के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। इसलिए शकरकंद खाया कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में बताएं। थैंक यू।